अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग। टुडे आई विल एक्सप्लेन चैप्टर नंबर 3 फॉर स्टैंडर्ड 8, ग्लिम्सेस ऑफ द पास्ट। द ग्लिम्सेस ऑफ द पास्ट इज़ अ पिक्चर स्टोरी। इट एक्सप्लेन द आइडिया दैट लेड टू द फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस इन 1857। द इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी केम टू इंडिया फॉर ट्रेड, बट विथ इट्स सुपीरियर वेपन्स एंड ऑफ डिप्लोमेसी दे एक्सटेंडेड इट्स पावर इन इंडिया। Indian princes were divided and short-sighted. People in India had no peace due to constant fight among the state of the country. They sought the help to the English merchant to defeat each other. These rivalries helped the company to defeat and subdue Indian princes one by one. A far-sighted ruler like the Tipu Sultan of Mysore fought the British till he died fighting. Now Indians reacted to the conquest made by the English company. Some of them thanked God as well as the British for restoring peace in the country and stopping the loot by the thugs. They said that their destiny were linked with the English, but there were others who felt unhappy. They complained that the white men had killed or dethroned their kings. No doubt some kings were bad, but after all they were Indians under the white rulers, they had become slaves. Some religious leaders supported the social evils such as untouchability and child marriage. They forbade crossing the seas and going abroad. A few said that the women were to blame for all the misery. The truth was that the Indian had lost self-respect. The whites hated and disbelieved them. The English were merchant first. Their aim was to make quick profit. They imposed heavy taxes on the farmer. They sent many farmers to jail for failing to pay their taxes error. They also destroyed Indian cottage industry in order to sell the goods manufactured in England. They exempted all goods imported from England from duties. Thus, they ruined Indian artisans and their business. Raja Ram Mohan Roy, a learned social reformer from Bengal, understood what was wrong with the country. He called upon the people to feel proud of their ancient culture and get the society rid of silly superstition. He pointed out that all religion preached the same thing. He understood the importance of science and modern knowledge. He started newspaper, but the British stopped them in 1823. He crossed the seas and went to England to see what made the British so powerful. He then adopted the middle path. Dekho beta, ये कहानी है ग्लिम्सेस ऑफ द पास्ट, मतलब पुराने वक्त की, बीते हुए पल उसकी, जब है ना वॉर हुआ था, फर्स्ट वॉर इंडिपेंडेंस हुआ था 1857 में। ये कुछ झलके हैं। तब इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी इंडिया में आई थी ट्रेड करने के लिए, मतलब काम करने के लिए, धंधा करने के लिए। तो उन्होंने क्या करा था, डिप्लोमेसी करा था, और है ना हम सब, मतलब जो हिंदुस्तानी थे उनके ऊपर, जो जितने भी राजा थे उनको है ना शॉर्ट साइटेड कर दिया था, मतलब है ना उनको गोलियाँ मार दी थी, किसी को कैद कर लिया था, मतलब इन्होंने अपना गुलाम बना लिया था, सेव बना लिया था। पीपल इन इंडिया हैड नो पीस टू कॉन्टेक्ट, अब मतलब है ना लोगों के पास कोई चारा नहीं था, और इन्होंने ना मतलब क्या करा था, अपनी हुकूमत जमा ली और सब है ना राजाओं को गुलाम बना लिया। टीपू सुल्तान भी थे एक राजा, मतलब मैसूर के थे, उन्होंने भी बहुत ब्रिटिश के साथ जंग लड़ी थी, मतलब है ना फाउट करा था उन्होंने बैटल, लेकिन वो भी मर गए थे उसी बैटल में। और इंग्लिश इस मतलब है ना कितने ऐसे थे, नाउ इंडियंस रिएक्टेड टू द कॉन्क्वेस्ट मेड बाय द इंग्लिश कंपनी, सम थैंक गॉड वेल द ब्रिटिश रिस्टोरिंग पीस इन द कंट्री एंड स्टॉपिंग, तो मतलब है ना इन लोग ने क्या करा था, ब्रिटिश इंडिया कंपनी ने लूट मार चालू कर दिए थे, और है ना मतलब है ना गरीबों को हैरान करने लगे थे बेटा। अब वाइट मैन है इन लोग, तो वाइट मैन तो हमेशा ब्रिटिश वाले वाइट मैन थे, और है ना हम तो इंडियंस हैं, मतलब तो इंडियन लोगों को इन लोग ने ना गुलाम बना लिया था, स्लेव बना लिया। सम रिलीजियस लीडर्स सपोर्टेड सोशल इवल, मतलब कोई कोई ना अपने जैसे रिलीजियस लीडर थे, और है ना लोग है ना ये सब कामों में अंग्रेज़ों का साथ दे रहे थे, और जैसे है ना बच्चों की शादी, चाइल्ड मैरिज, अनटचेबिलिटी, इस पर वो कर रहे थे। क्रॉसिंग अ फ्यू सेड दैट द वुमेन वर टू ब्लेम फॉर ऑल द माइजरी, मतलब कितने लोग हैं ना, कितनी औरतें ना बेचारी दुख दम है ना उदास और दुखी हो गई थी, मतलब कि ना जैसे ना उनके पास कुछ वो था ही नहीं कि कुछ करने के लिए। द ट्रूथ वॉज दैट, मतलब उन्होंने अपने ना सब इंडियंस ने, मतलब जितने भी हिंदुस्तानी थे सबने अपने सेल्फ रिस्पेक्ट खो दिए थे। द इंग्लिश वर मर्चेंट फर्स्ट, मतलब पहले है ना अंग्रेज़ों ने अपना राज जमा लिया, किसानों से उनकी खेती बाड़ी खींच ली, उस पर क्या टैक्सेस लगा दिया, मतलब है ना वो ये टैक्स लगा कर बोला कि हमें उसका आधा वो वसूल करना अभी और देना, और है ना मतलब उनके काम धंधे पर है ना बहुत वो होने लगा, मतलब जैसे
ब्रिटिश लोगों करें ना, जैसे आप लोग जानते हैं कि ब्रिटिश का राज कैसा रहा है हिंदुस्तान पर, और हिंदुस्तान बेचारा मतलब है ना गरीब किसान क्या करेगा। राजा राम मोहन रॉय और सोशल रिफॉर्मर भी थे बंगाल के, उन्होंने भी ये बहुत लड़ने की कोशिश करी इसके खिलाफ, लेकिन वो भी हार मान गए। ही पॉइंटेड आउट द रिलीजियस प्रीचर, मतलब उन्होंने हर जगह जाकर है ना अपना भाषण दिया, लोगों में जागरूकता पैदा करी इसके बारे में कि नहीं तुम लोग कुछ वो करो इसके लिए, लेकिन लोग है ना अपनी हार मान गए कि ब्रिटिश बहुत पावरफुल थे। ये बेटा कहानी है और इसके देखो रिलेटेड ये पिक्चर्स हैं, आप लोग देखिए, और ये क्वेश्चन आंसर्स है, कॉपी इन टू योर बुक। थैंक यू।